الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عزیزان گرامی السلام علیکم. آج ہم قرآن مجید کے دوسرے پارے فیقول کا خلاصہ بیان کریں گے. اس بارے میں ابتدا اس چیز سے ہوتی ہے کہ یہود نے ایک ہنگامہ کھڑا کر دیا کہ مسلمانوں نے اپنا قبلہ بیت المقدس سے بدل کے کعبہ مشرفہ کر لیا. اصل میں یہ علامت تھی کہ اس بات کی کہ ایک عرصے سے جو امامت چلی آ رہی تھی بنی اسرائیل میں, نبوت بھی امنی میں سے چلی آ رہی تھی, وہ اللہ تعالیٰ نے انہیں اس امامت سے معزول فرما دیا اور نبوت بھی بنی اسرائیل سے منتقل کر کے بنی اسماعیل میں اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی میں ظاہر فرما دی. تو آپ چونکہ مکہ مکرمہ سے تعلق رکھتے تھے تو اس لیے آپ کی خواہش بھی یہی تھی کہ بیت اللہ شریف جو ہے وہ کعبہ بنے, قبلہ بنے, بنا دیا گیا. بتایا یہ گیا کہ یہ سب جو ہے بیت المقدس کی ہو یا کعبہ کی ہو, یہ تو ایک یکجہتی کی علامت ہے کہ سب لوگ ایک ہی جہت میں رک کر کے عبادت کریں. ایسا نہیں کہ اللہ ادھر ہے اور ادھر نہیں ہے. ہے پرے سرحد ادراک سے اپنا مسجود, قبلے کو اہل نظر قبلہ نما کہتے ہیں. فرمایا یہ کوئی جھگڑے کی بات نہیں ہے. اصل چیز جو مقصود ہے وہ ہے تمہارا اس کام میں لگے رہنا کہ دین کو سمجھا جائے, سمجھایا جائے, اس پہ خود عمل کریں, اس پہ عمل کروائیں اور دین کو قائم کریں, نافذ کریں. یہ ہوتی ہے امامت. یہ کام چونکہ اہل کتاب نے چھوڑ دیا تو فرمایا گیا وَقَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةٌ وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ. اب میں ہم نے اب مسلمانوں کو امت وسط بنا دیا, درمیانی امت جو اللہ اور انسانیت کے درمیان آ کے پوری انسانیت کو دین سمجھائے اور پھر اس بات کی گواہی دے کہ اے اللہ تو نے جو پیغام ہمیں دیا تھا وہ ہم نے لوگوں تک پہنچا دی. اور فرمایا صرف اتنا ہی نہیں بلکہ اللہ کے رسول بھی ان پہ گواہی دیتے ہیں کہ ہاں کہ میری امت نے انسانیت تک یہ پیغام, یہ اللہ کا بھیجا ہوا پیغام پہنچا دیا. یہ بالکل ویسے ہی شہادت ہے کہ جیسے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ الحجت ختم فرماتے ہوئے اللہ حل بلغت, لوگوں ایک بات بتاؤ کہ کیا میں نے اللہ کا پیغام تم تک پہنچا دیا. اور ہر طرف سے یہ آوازیں آنے لگیں یا رسول اللہ قد بلغت رسالہ وادیت الامانہ ونصحت الامہ, کہ یا رسول اللہ آپ نے وہ پیغام ہم تک پہنچا دیا, آپ نے امانت کی ادائیگی کا حق ادا کر دیا, آپ نے انسانیت کی خیرخواہی کا حق ادا کر دیا. یہ جو ہر طرف سے آپ نے یہ آوازیں آنے, یہ ایک شور اٹھ گیا کہ آپ نے آسمانوں کی طرف اللہم فاشہد, اے اللہ تو گواہ رہنا, دیکھ تیری مخلوق کیا کہہ رہی ہے, تو نے پیغام مجھ تک پہنچایا, میں نے درمیان میں آ کے یہ پیغام سب تک پہنچا دی. تو یہ درمیان میں آنے والی جو بات ہے کہ جیسے اللہ کے رسول درمیان میں, اللہ اور امت کے, ایسے ہی امت درمیان میں آئی محمد رسول اللہ کے, اللہ رسول اور پوری انسانیت کے. فرمایا کہ امت وسط بنا لیا تاکہ تم سب پہ گواہ ٹھہرو. اور فرمایا کہ دیکھو اصل کام یہی ہے کہ ہم نے اللہ کے رسول کو صرف اسی کام کے لیے بھیجا, چار بنیادی کامیں کرنے کے. ایک اللہ کی اطاعت لوگوں تک پڑھ کے سنائے قرآن مجید, اس کے ذریعے لوگوں کا تذکیہ کریں
और किताब की तफसीरी तालीम दे, हिकमत की तालीम दे। उन सब का असल बुनियादी मकसद लोगों का तज़किया करें। अज़ीज़ाने ग्रामी, तज़किये से मुराद दो चीज़ें हैं, एक बढ़ोतरी तरक्की देना, अफज़ाइश कराना, और एक पाक करना। तरक्की किस चीज़ की? इंसान के अंदर जो सलाहियतें हैं उनको उजागर करना, रूहानी सलाहियतें, इल्मी, जहनी, कल्बी, माती, इन सब सलाहियतों को तरक्की देना। और फिर इस तरक्की के रास्ते में जो जो रुकावटें, उन सब रुकावटों को दूर करना और इंसान को उनसे पाक करना। ये दो चीज़ें मिलके तज़किया बनती। मैं एक मिसाल अर्ज़ करता हूँ कि जैसे किसान है, वो ज़मीन में खेती बाड़ी करना चाहता है तो क्या करता? यही दो काम करता। पहले तो ज़मीन के कुव्वत नमी को बढ़ाता है, उसको नरम करता है, हल चलाता है, उसमें खाद मिलाता है, बीज डालता है, उसमें पानी डालता है। अब वो पौधा उगने लगा तो जो जो रुकावटें हैं उनको दूर करता है। चिड़ियाँ आ गई चुनने के लिए, हटा रहा है, ढोल बजा रहा है। जानवर आ गए नताड़ने के लिए, उनको दूर भगा रहा है। अच्छा, ये पौधा उगाया, उसमें जंगली घास उड़ते आ रही, उसकी कुव्वत को कमज़ोर करने हल्दी, पौधा पौधे में कीड़े पड़ गए, कीड़े मार दवाया छिड़क रहा है। ये क्या है? ये पाक करने का बल है, रुकावटें दूर कर रहा है। तज़किया नाम है इस चीज़ का कि एक तो जो वदियत शुदा सलाहियतें हैं उनको बढ़ाया जाए इल्म के ज़रिए, तरबियत के ज़रिए, और दूसरा जो जो रुकावटें आ रही हैं बढ़ोतरी में, उन रुकावटों को पाक किया जाए। यह है तज़किया। फरमाया ये काम है करने वाला, और इस काम को करने के लिए तुम्हें उम्मत वसल बनाया गया, और हमारे रसूल का भी यही काम है। और ऐसा काम करते करते जो लोग माली कुर्बानी दें और माली कुर्बानी से बढ़कर जान की कुर्बानी भी दे दें, फरमाया जो हमारा वो तो जिंदा हो गया, उसको मुर्दा नहीं कहना है। जो मेरी राह में मर गया उसको जिंदा कहना, उसको मुर्दा नहीं कहना। उसने तो अल्लाह के रास्ते में जान दे दी, वो जिंदा है, जावेद हो। और फरमाया हाँ, ये काम इतना आसान भी नहीं है। इस काम को जो जो लग जाता है, हम उसको والنقص من الوباء ولا أنفس وثم بشر الصابرين اور جو ثابت قدم رہ جاتے ہیں انہیں ہم خوشخبری دیتے ہیں وہ ہدایت یافتہ لوگ ہیں آگے چل کے فرمایا کہ یہ سارے کام جو ہیں ایک نظام تربیت سے چلتے آتے ہیں اس نظام تربیت کا ایک حصہ جو ہے وہ حج ہے وہ عمرہ ہے और उस हज उम्रे के दरमियान सफ़ा और मरवा का दरमियान में जो चक्कर लगाना, ये हमारी इलामत में से, हमारी शायद में से है। फरमाया कि देखो, शिर्क नहीं करना। हम सब गुना जब चाहेंगे, जिसके चाहेंगे माफ़ कर देंगे, एक शिर्क माफ़ नहीं करेंगे। और फरमाया कि शिर्क की एक किस्म बहुत ख़तरनाक है, उसको अच्छी तरह से समझ। وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَتَّخِذُ مِنْ دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا لوگوں میں سے کچھ ایسے ہیں جو اللہ کے ساتھ شریک ٹھہراتے ہیں، يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ وہ لوگوں سے ایسے پیار کرتے ہیں جیسے اللہ سے پیار کرنا چاہیے، وَالَّذِينَ جو لوگ ایمان لاتے ہیں ان کی اللہ سے محبت شدت والی ہوتی ہے، اور جو اللہ سے اس طرح کی محبت کرے اور پھر انسان کے ساتھ ایسی محبت کرے وہ شرک کرتا ہے، اور اللہ محبوب حقیقی ہے، مقصود اول ہے، وہ ہمارا اصلی ہدف ہے، اسی کے طرف تو ہمیں لوٹ کے جانا ہے، محبت تو اسی سے کرنی ہے، باقی سب تو وہی چاہتوں کا مرکز ہے، اور باقی سب چاہتے ہیں تو اس کی تابع ہوں گی، ثانوی ہوں گی۔
फरमाए कि किसी चीज़ से ऐसी मोहब्बत नहीं करनी कि अल्लाह की मोहब्बत के बराबर आ जाए, शिर्क होगा, मैं माफ़ नहीं करूँगा। और फरमाया कि हाँ, जब ये मुशरिक लोग अजाब का मुशाहदा कर लेंगे, उस वक्त उन्हें पता चलेगा अन्नल कुव्वत लिल्लाह जमीया, कि यार सारी की सारी कुव्वत, सारे इख्तियारात, सारा तसर्रुफ अल्लाह के पास था, वही फ़ाइल हकीकी था, जो कुछ कर रहा था वही कर रहा था, उसके करने से सब कुछ होता था, उसके ना करने से कुछ नहीं होता, रुक जाता था। उस वक्त जाके उन बेवकूफ़ों को पता चलेगा, ऐ काश यहीं पता चल जाए तो ज़िंदगी का नक्शा बदल जाए। आगे फरमाते हैं कि देखो, तुम इस चक्कर में पड़े हुए हो कि बैतुल मक़दस छोड़ दिया, काबे की तरफ आ गए, नेकी इस बात का नाम नहीं है कि तुम मगरिब की तरफ या मशरिक की तरफ मुँह कर लो, नेकी इस बात का नाम है कि तुम ईमान लाओ, अल्लाह की खालिस सच्ची इबादत करो, लोगों के साथ हमदर्दी से पेश आओ, अपना अखलाक दुरुस्त करो और अपने मामला ठीक करो। और यही चार चीज़ें दीन हैं। अज़ीज़ाने ग्रामी, तीन बुनियादी नाम दो चीज़ों का नाम है, हकूकुल्लाह और हकूकुल इबाद, अल्लाह के हकूक़ और बंदों के हकूक। और फिर हकूकुल्लाह जो है आगे फिर दो चीज़ों का नाम है, ईमान, अकायद और इबादत। हकूकुल इबाद फिर दो चीज़ों का नाम है, अखलाक और मामलात। इस आयत में इन्हीं चार चीज़ों का जिक्र है कि अलबिर नेकी इन चार चीज़ों का नाम, ईमान, इबादत, अखलाक और मामलात में से सच्चाई। अजीज़ाने करामी, इसके बाद किसास की अहमियत वाज़े की, कत्ल के बदले कत्ल, दांत के बदले दांत, कान के बदले कान, जब तक के पूरा पूरा इंसाफ देने की कोशिश नहीं करोगे, इंसाफ कायम नहीं होगा, अमन कायम नहीं होगा। उसके बाद रोज़े के अहकाम, रोज़े की बरकात, फरमाया कि रमज़ान के महीना कुरान का महीना है, और हमने रोज़े जैसे तुम पे फ़र्ज़ किए वैसे ही तुम से पहले उम्मतों पे भी फ़र्ज़ किए थे, इसलिए कि तुम परहेज़गार बन जाओ, मुत्तकी बन जाओ। और फरमाया कि अल्लाह के साथ सीधे 1-to-1 हो जाओ। और जब बंदे पूछें कि अल्लाह कहाँ है, वो तो फरमाता है मैं तो बहुत ही करीब हूँ, मेरा बंदा जैसे ही मुझे पुकारता है मैं उसे जवाब देता हूँ। मुझसे मांगना, मुझ पे ईमान रखें, मुझ पे भरोसा और तवक्कल रखें। फलियद उली फलियस तजीबूली वलियो वलियो मीनू भी, मुझ पे ईमान रखें, मुझसे मांगे, ला अल्लाकुम यशरकू, उम्मीद करता हूँ ईमान आए। यहाँ से पता चलता है कि रोज़ों के अंदर ए डायरेक्ट डायलिंग सिस्टम, सीधा सीधा डायल करें अल्लाह ताला को, अल्लाहुम्मा, बस लाइन मिल गई, या रब, सीधी अल्लाह के साथ लाइन थ्रू हो गई, उससे बात करें। और अजीज़ाने करामी, एक बात आपको बताऊं, अल्लाह की लाइन मिलाएं, उसका नंबर कभी ख़राब नहीं होता, कभी एंगेज नहीं होता, कभी नो रिप्लाई भी नहीं होता। ये रमज़ान के बरकात में कि इंसान अल्लाह के साथ सीधा 1-to-1 हो जाता। इसके बाद जिहाद के मसाइल हैं, अहकाम हैं, हज के अहकाम हैं। और हाँ, हज के अहकाम बताते हुए एक दुआ सिखाई, रब्बना आतेना फिद दुनिया हसना व फिल आखिराती हसना, कि ऐ अल्लाह हमें इस दुनिया के अंदर हसीन ज़िंदगी अता फरमा, आखिरत में भी हसीन ज़िंदगी अता फरमा। मालूम हुआ कि ऐसा नहीं है कि हम कि दीन अख्तियार करें तो इस दुनिया से बिल्कुल फारिग हो जाए, फांक हो जाए। हज में भी बताया कि देखो हज करो, और ऐसा नहीं है कि हज के दौरान तुम तिजारत ना कर सको, तिजारत भी करो। दीन रहबानियत का नाम नहीं है,
दीनदारी करते हुए, इबादत करते हुए तुम अपनी ज़रूरियात भी पूरी करो और तिजारत भी करो। और फरमाया कि ज़िंदगी इस चीज़ का नाम नहीं है, या तुम इधर हो या तुम इधर के, नहीं मुतवाजन ज़िंदगी, दुनिया भी और दीन भी, दोनों को हासिल करना है। और आगे चल के हम देखेंगे तालीम आती है कि निज़ाम तालीम भी ऐसा है कि दुनिया की तालीम भी हो, दीन की तालीम भी हो, उन दोनों का हसीन इंतज़ाम हो। और यहाँ फरमाया कि दो किस्म के लोगों से सबका पेश आता है अल्लाह के रसूल का, एक तो वो जो बहुत चर ज़ुबान है, बड़े लंबे लंबे दावे करते हैं खैरख्वाह होने की, दूसरी तरफ फरमाया कि वो लोग हैं जो लंबे चौड़े दावे तो नहीं करते लेकिन रज़ाए इलाही में अपनी जान कुर्बान कर देते हैं। फरमाया कि ऐसे लोगों पे अल्लाह बहुत खुश हो जाता है, राज़ी हो जाता है। और फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू खुलू फिस्सिल्मी कफ्फा वला खुतबात शैतान, ईमान वालों दीन के अंदर पूरे के पूरे दाखिल हो जाओ और शैतान की पैरवी ना करो। दीन एक निज़ाम है और ये सिर्फ इस्लाम को ये बरकत हासिल है, दुनिया में किसी और मज़हब को ये हासिल नहीं है कि उसका पूरा ज़िंदगी का एक इज्तमाही निज़ाम हो, सियासी निज़ाम हो, माशी निज़ाम हो, उसका एक लीगल फ्रेमवर्क हो। यह एज़ाज़ पूरी दुनिया में किसी और दीन को हासिल नहीं है सिवाय इस्लाम के, और है तो फरमाया कि पूरे इसमें दाखिल हो जाओ, और जहाँ जहाँ दाखिल नहीं होगे तुम शैतान के नक्शे कदम पे चलोगे, और शैतान के नक्शे कदम पे मत चलना, दीन पूरे के पूरा इख्तियार करो इनफरादी ज़िंदगी में भी और इज्तमाही ज़िंदगी में भी। और दीन को नाफिज करना हमारा इज्तमाही फरीज़ा है। आगे चल के जनाब शराब की हुरमत का ज़िक्र आ रहा है, और यहाँ एक अहम वाक़िया हदीस में हमने पढ़ा कि इधर शराब का हुरमत का ज़िक्र आया, और वहाँ एक सहाबी ने शाम से बहुत बड़ी मकदार में शराब दरामद कर ली। लोगों ने कहा कि यार इसको वापस कर दो, यार मदीने से बाहर कहीं बेच दो। उन्होंने कहा नहीं, जब हराम हो गई तो सारी की सारी यहीं उड़े और सारी उड़ जाती, ये इताद है। जनाब यहाँ पे ख़वातीन के हुकूक की बात होती है, दूसरे बारे में तलाक, रुजू, इद्दत के मसाइल, और उनका ख़ुलासा ये है कि अपने घर में अपनी बीवी या तो खुश अखलाकी से, खुश उसलूबी से रखो एहसान के साथ, या एहसान और नेक अखलाक के साथ उसको रवाना कर दो। दरमियान में मुअल्लक रखना, उसको तकलीफ़ पहुंचाते रहना किसी तौर जायज़ नहीं है। रज़ात के, इद्दत के, इख्तिसानी के ये सारे अहकाम बयान किए गए। आखिर में बनी इसराइल का एक अहम वाक़या जिहाद के लिए मांगते हैं कि अल्लाह हमें कुव्वत दे, बहुत बड़े लीडर थे जो हमारे साथ, जो हमारे जिहाद में, अल्लाह ताला ने हज़रत तालूक को भेज दिया जिहाद के लिए, निकल खड़े हुए। देखो ये गुजर रहे हो तुम नहर के किनारे से, प्यास तो तुम्हें होगी कि देखो एक आध घूंट पी लेना पानी का, लेकिन इससे पेट भर के पानी ना पीना। कुछ लोगों ने तो पाबंदी की और कुछ लोगों ने पाबंदी नहीं की और पेट भर के पानी पी लिया। और फरमाते हैं कि जिन लोगों ने पेट भर के पानी पी लिया उनके अंदर इतना ज़ौफ़ हुआ तो उन्होंने कहना शुरू कर दिया कि जालूद बहुत बड़ा बादशाह है और उसके साथ हमारा कोई मुकाबला ही नहीं, बहुत कुव्वत वाला, हम उसके मुकाबले में नहीं आ सकते। इसकी क्या वजह थी कि अल्लाह की नाफरमानी कर चुके थे, पानी से रोका गया पी लिया तो ज़ौफ़ आ गया, तबीयत में कमज़ोरी आ गई।
इसके बरक्स कुछ लोग ऐसे थे जिन्होंने अल्लाह का हुक्म माना, फरमाया कम बिन फियतिन कलीलातिन खलब फिया कथीरा बिइज़्निल्लाह। अरे मियाँ, हम तादाद में कम है तो क्या हुआ? कई बार ऐसा हुआ है कि अल्लाह ताला ने एक छोटे ग्रोह को बहुत बड़ी ताकत से लड़ा दिया और फतह भी दे दी। लड़ेंगे इंशाल्लाह। यहाँ से मालूम हुआ कि अगर तकवा का रास्ता इख्तियार किया जाए तो अल्लाह ताला ताकत भी देते हैं और जुर्रत भी। तकवा की राह ना इख्तियार हो तो आदमी ज़यीफ़ हो जाता है और उसमें किसी काम की भी ताकत नहीं होती। व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। बहुत बहुत शुक्रिया इस तफसीर को सुनने का। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को पसंद आई होगी। इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।